पूछा गया क्वेश्चन है ऑड फैक्टर बताना है, विषम गुणाखंड। ध्यान दीजिए ये जो 2 है ये आपका इवन है, बाकी सब ऑड है। तो सबको क्या कीजिए, पहले लिख देते हैं। 3 का पावर क्या है 5 है, इंटू 5 का पावर 4 है, इंटू 7 का पावर 6 है। पावर में एक एक प्लस कर दीजिए और उसके बाद गुना कर दीजिए। तो 5 + 1 6 हो जाएगा, गुने 4 + 1 5 हो जाएगा, गुने 6 + 1 7 हो जाएगा। जोड़ के सबको गुना कर दीजिए। 6 × 5 × 7 7 × 5 35 6 के 210 आपका करेक्ट आंसर है।